क्या आपको खांसी आ रही है और साथ ही साथ बलगम बन रहा है जो कि वाइट या पेल कलर का है और वो बलगम में काफ़ी ज़्यादा ऑफेंसिव स्मेल आ रही है, गंदी सी स्मेल लगती है, और क्या साथ ही साथ खांसी की वजह से सांस भी फूलती है? तो दोस्तों इसके लिए एक मैं होम्योपैथिक दवाई बताता हूँ, बहुत अच्छा काम करती है। उस दवाई का नाम है यूकलिप्टस ग्लोबुलस। यूकलिप्टस ग्लोबुलस 30 पोटेंसी दिन में 3 से 4 बार लीजिए। आप देखेंगे कि 2 ही 4 दिन में आपको इससे बहुत अच्छा आराम मिलेगा।